लेट्स सी व्हाट आई एट इन डे। तो सुबह सुबह मैंने ये डोसा उसके साथ चाय ली। उड़ीसा में इसको चकोड़ी बोलते हैं। और फिर इतनी गर्मी में हम लोग चले गए थे कोल्ड ड्रिंक्स पी लिए। और लंच में ये सब खाना था, घर का बना हुआ खाना। फिर ये मंचूरियन खा लिए। पता नहीं ये चम्मच क्यों हिल रही थी, शायद हवा में। और पेट इतना भर गया था कि इतनी भूख नहीं थी। और घर में आके ये घर का बना हुआ खाना खा लिया, बड़ा आलू चॉप। और अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। बाय।